ये है एक नाइट्रो पावर्ड कार। जी हाँ गाइस, इसके अंदर इलेक्ट्रिक मोटर भी है, लेकिन वो सिर्फ स्टीयरिंग को और बाकी के जो कंट्रोल्स हैं उन्हें कंट्रोल करने के लिए है, सर्वोस को। तो अब मैं यूं कह रहा था कि इसकी बैटरी इसलिए खत्म नहीं होगी क्योंकि ये नाइट्रो फ्यूल पावर्ड है। तो हम फटाफट से इसको समझ लेते हैं और फिर इसको लेके चलते हैं बाहर। शहर में धीरा Don't waste your time, अब सुन लो तुम मेरी बात। कहाँ ढूंढोगे इस शहर में क्लब धीरा जब सारी